अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे होम्यो मेडिसिन जिंजर के बारे में। इस वक्त गले की प्रॉब्लम, गले की खराश, कफ की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो रही है। इस हालत में आपको जिंजर क्यू जो कि अदरक से बनती है 20 कतरे आधे कप नीम गर्म पानी में सुबह दोपहर शाम लें, जो आपकी गले की खराश ठीक हो जाएगी। कफ की प्रॉब्लम में भी बहुत ज़्यादा आराम आएगा और गैस की प्रॉब्लम भी ठीक हो जाएगी। इसके अलावा अगर आप चाहें तो जस्टेशिया मदर टंक्चर, एक्नेशिया मदर टंक्चर, जिंजर मदर टंक्चर और ओसीमम मदर टंक्चर चारों को मिलाकर 20 कतरे नीम गर्म पानी में सुबह दोपहर शाम लें। बहुत अच्छा कफ कॉम्बिनेशन है, इससे खांसी बहुत जल्द ठीक हो जाएगी।